लेट्स मेक साउथ इंडिया का फेमस कोसंबरी सलाद, जो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनता है और बहुत इजी रेसिपी है। जिसके लिए मूंग दाल ले ले, उसे साफ़ करके पानी में भिगो दे, मिनिमम 2 घंटा के लिए भिगो दे और फिर पानी निकाल के आप एक बाउल में वो मूंग दाल ले ले। उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ग्रेटेड गाजर, थोड़ा सा क्यूकुम्बर, उसमें हम डालेंगे कच्चा केरी, हरा मिर्ची और बहुत सारा धनिया पत्ती। मसाले में सिर्फ नमक, काली मिर्ची और नींबू डालना है और स्टार इंग्रेडिएंट्स है अपना फ्रेश कोकोनट, जिसे आप ग्रेट करके डालें और हमारा ये यम्मी और टेस्टी सलाद रेडी है। इफ़ यू लाइक माई रेसिपी, प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब एंड फॉलो फॉर मोर।